हेलो एवरीवन, वेलकम टू मेनेवर एजुकेशन। सो टुडे वी विल डिस्कस द वीकली करंट अफेयर्स द वर्ल्ड दिस वीक, थर्ड वीक ऑफ फेब 2022। ओके, सो जय हिंद वंस अगेन। बिफोर वी गोइंग टू स्टार्ट, आई वांट टू डिस्कस दैट इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर द टीस्नेट एग्जामिनेशन एंड इफ यू आर टारगेटिंग द टीस कैंपसेस लाइक द मुंबई, गुवाहाटी, तुलजापुर एंड हैदराबाद, सो डोंट वरी, बैचेस लॉन्च बाय द मेनेवर एजुकेशन वेर यू कैन गेट द लाइव क्लासरूम कोचिंग्स, ई बुक्स एंड शॉर्टकट ट्रिक्स फॉर योर एग्जाम and many more doubt solving sessions where you can solve your doubt with the help of the faculty members, and you can also get the recorded videos, topic wise test and mock tests, and you can also get this kind of the WhatsApp group where you can solve your queries and doubts with the help of the faculty members in this kind of the group, and you can also get the 10,000 plus question for your practice session, and you can also get the mentorship program with the help of the examination mentors. So what are you waiting for, guys? Book your seat now and call on 8828581455. You can also visit our website manoveredu.com. So if you are interested for this kind of the program, so don't worry, the link is given below in the description where you can fill the Google form very easily, and as per your requirement our counseling team will contact you and will guide. First question says, India signed agreement with United Nations World Food Program for the distribution of wheat to which country? There are the four options over here: Maldives, Afghanistan, Syria, Sri Lanka. दोस्तों आप लोगों ने पहले ही एक दो तीन दिन पहले न्यूज़ पढ़ी होगी कि भाई इंडिया ने यूनाइटेड नेशन के साथ एक हेल्प करने की बात कही है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द वीट, ठीक है। तो ये वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का डिस्ट्रीब्यूशन यूनाइटेड नेशन के साथ एग्रीमेंट साइन किया गया है इंडिया के द्वारा, ठीक है। तो कौन से कंट्री के द्वारा किया गया, यू हैव टू गिव द करेक्ट आंसर। सो लेट्स डिस्कस, दी करेक्ट आंसर इज दी अफगानिस्तान। तो यहां पर आप देख सकते हैं, सो इंडिया साइंड एन एग्रीमेंट विद द यूनाइटेड नेशंस वर्ल्ड फूड प्रोग्राम WFP एंड फॉर द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ 50,000 MT for the wheat, and India is committed to send relief to Afghanistan as a part of a humanitarian assistance to be sent in truck convoys through Pakistan by road. So Rome headquarters WFP thanked India for the agreement to support Afghans who are facing humanitarian crisis. ठीक है, तो यहाँ पर ये सारी चीजें आप लोगों को याद रखनी है, and Afghanistan is the country for this kind of the World Food Program for distribution of wheat. Okay. So next question, Medaram Jatra is a fair celebrated in which Indian state? कौन से स्टेट के अंदर ये यात्रा जो है वो सेलिब्रेट की जाती है, और ये यात्रा की अगर मैं हिंट दूं तो यहां पर आप लोगों को मैं कहना चाहूंगा कि देयर इज अ सेकंड लार्जेस्ट, ठीक है, देयर इज अ सेकंड लार्जेस्ट रिलीजियस यात्रा, ठीक है, जो कुंभ मेला के बाद हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को बताना है करेक्ट आंसर। सो करेक्ट आंसर इज दी तेलंगाना, ठीक है, तेलंगाना के अंदर इस तरीके की यात्रा हो रही है। मेदारम यात्रा इज द सेकंड लार्जेस्ट फेयर ऑफ इंडिया आफ्टर द कुंभ मेला सेलिब्रेटेड बाय कोयल ट्राइबल कम्युनिटी ऑफ तेलंगाना फॉर 4 days, ठीक है, 4 दिन की ये यात्रा होती है। तो यहाँ पर आप उसका फोटो भी देख सकते हैं। द मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स हैज सैंक्शंस 2.26 crores फॉर वेरियस एक्टिविटीज रिलेटेड to Medaram Jatra 2022. At present, the Jatra festival is biennial celebrated by the Koya tribes in the collaboration with the Tribal Welfare Department in the Telangana. ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है, Medaram Jatra is related with the Telangana, जो second largest fair है इंडिया के अंदर जो कुंभ मेला के बाद है, ठीक है। Let us discuss the next question. Ilker IC, former Turkish Airlines chairman, has been appointed as the MD and CEO of which of Indian Airlines? ठीक है, सो SpiceJet, Indigo, Air India and Vistara, ये जो Indian की airlines है उसके अंदर IC को एक chairman बनाया गया है, तो कौन सी airlines है India की, ठीक है, ये आपको लोगों को बताना है। सो करेक्ट आंसर इज द Air India. ठीक है, तो Air India को यहाँ पर रतन टाटा जी ने संभाला है, और MD और CEO यहाँ पर IC है, ये चीज़ याद रखनी है। तो यहां पर आप उसका फोटो भी देख सकते हैं। सो द टाटा ग्रुप हैज अपॉइंटेड Ilker IC, फॉर्मर तुर्कीज एयरलाइंस चेयरमैन, एज एयर इंडियाज मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ। सो द डिसीजन इज इन लाइन एंड द टाटा ग्रुप्स प्लान्स टू अपॉइंट एन एक्सपेट्रेट चीफ ऑफ द रन एयर इंडिया व्हिच इट टुक आफ्टर एंड ओवर फ्रॉम द इंडियन गवर्नमेंट रिसेंटली। ठीक है, तो ये सारी चीजें आप लोगों को यहां पर याद रखनी है। इज इट क्लियर? लेट अस मूव ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हिच इज द फर्स्ट इंस्टीट्यूशन सेट अप अंडर द नेशनल रिवर इंटरलिंकिंग पॉलिसी। ठीक है, तो यहां पर जो नेशनल रिवर इंटरलिंकिंग पॉलिसी है जिसकी फर्स्ट इंस्टीट्यूशन बनी है वो कौन है? यहां पर 4 ऑप्शंस दिए गए हैं, 4 ऑप्शंस आर हियर।
कैन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट अथॉरिटी, कावेरी गोदावरी लिंक प्रोजेक्ट अथॉरिटी, गोदावरी कृष्णा लिंक प्रोजेक्ट अथॉरिटी और नर्मदा तापी लिंक प्रोजेक्ट अथॉरिटी। सो करेक्ट आंसर इज द कैन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट अथॉरिटी। सो लेट अस डिस्कस द कैन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट अथॉरिटी। ठीक है, तो ये जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कंस्टिट्यूट किया गया और यहाँ पर इंप्लीमेंटेशन किया गया। सो दैट इज कॉल्ड द फर्स्ट इनिशिएटिव अंडर द नेशनल रिवर इंटरलिंकिंग पॉलिसी और उसके अंदर 11 लाख हेक्टर्स, ठीक है, 11 लाख हेक्टर्स को भी इसके अंदर इंक्लूड कर लिया गया फॉर दी अंडर द इरिगेशन डिपार्टमेंट। ठीक है, जो बुंदेलखंड के रीजन के अंदर पाया जाता है और यहां पर ये जो प्रोजेक्ट है दोस्तों ये उत्तर प्रदेश से लेके मध्य प्रदेश के बीच में है। ठीक है, ये चीज आप लोगों को यहां पर याद रखनी है। और केबीएलपीए विल बी हेडेड बाय द सीईओ एट द लेवल ऑफ एडिशनल सेक्रेटरीट थ्रू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड एसोसिएटेड बाय द 5 एडिशनल सीईओज। ठीक है, तो यहां पर आप उसका मैप भी देख सकते हैं। ये है दोस्तों उत्तर प्रदेश, यह है मध्य प्रदेश। ठीक है, उसके बीच में जो एक रिवर आती है, सो दैट इज कॉल्ड द बेटवा रिवर और यहाँ से जो निकलती है दैट इज कॉल्ड द कैन रिवर। ठीक है, उसके बीच में प्रोजेक्ट बनाया गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है इंडिया का मैप है जिसके ऊपर आप लोगों को शायद दिख भी नहीं रहा होगा। ठीक है, थोड़ा साइड में आ जाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं पीछे, मेरे पीछे जो है वो इंडिया का मैप है और उस रीजन के अंदर उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बीच में ये जो प्रोजेक्ट है उसको बनाया गया है। ठीक है, फिर से यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मैप के भी अंदर उत्तर प्रदेश इज हियर, मध्य प्रदेश इज ओवर हियर। ओके, एंड ये जो प्रोजेक्ट है दैट इज कॉल्ड द कैन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट। Done? Okay. Let us move on the next question. Which institution hosts the World Sustainable Development Summit? ठीक है, कौन से institution ने इसको organize किया है या तो host किया है? ठीक है, so UNFCCC, Niti Aayog, the Energy and Resources Institute and Bhabha Atomic Research Center. So correct answer is the Energy and the Resource Institute. ठीक है, so TERI, टेरी आप लोगों को याद रखना है वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट के अंदर। ठीक है, तो यहाँ पर उसका आप लोगो भी देख सकते हैं। ठीक है, सो देयर इज अ लोगो ओवर हियर एंड इट होस्टेड द लेटेस्ट एजुकेशन ऑफ द वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट WSDC एंड प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इनिग्रेटेड द समिट विच वॉज बेस्ड ऑन द थीम। उसकी थीम भी दोस्तों आप लोगों को पूछी जा सकती है फॉर द स्टेटिक GK। ओके, एंड विथ रिस्पेक्ट टू करंट अफेयर, सो टूवर्ड्स अ रेजिलिएंट प्लानेट एंश्योरिंग अ सस्टेनेबल एंड इक्विटेबल फ्यूचर। ठीक है, तो ये आप उसकी ये जो थीम है वो उसको आप लोग याद रख सकते हैं, टूवर्ड्स अ रेजिलिएंट प्लानेट एंड एंश्योरिंग अ सस्टेनेबल एंड इक्विटेबल फ्यूचर। सो द की नोट एड्रेस विल बी डिलीवर्ड बाई प्रेसिडेंट ऑफ रिपब्लिक ऑफ गुयाना डॉक्टर इरफान अली and the Deputy Secretary General of the UN. Okay? So, the TERI with respect to the World Sustainable Development Summit. Let us move on to the next question. Which institution has organized a Dragathon 2022 initiative to find a solution to counter darknet markets? Okay? So, dosto, I also discuss about the what is the meaning of the darknet over here. Okay? If I discuss or if I plot the one glacier in the sea, okay? So, there is a one glacier in the sea which is based, which is made by the, suppose, snow. Okay? So, there are the three layers over. So, फर्स्ट लेयर, देर इज अ सेकंड लेयर एंड देर इज अ थर्ड लेयर। ठीक है, तो पहले लेयर में जो हम लोग फेसबुक यूज करते हैं, यूट्यूब यूज करते हैं, इंस्टा, ट्विटर, तो देर इज अ फर्स्ट लेयर। ठीक है, जो आप लोग यूज आसान तरीके से कर सकते हैं, सेकंड लेयर विच इज कॉल्ड द डार्क वेब एंड थर्ड लेयर विच इज कॉल्ड द डार्क नेट। ठीक है, सो डार्क नेट की अगर मैं बात करूं तो ड्रग ट्राफिकिंग, ठीक है, चाइल्ड ट्रैफिकिंग, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, लड़कियों को बेचना, चिल्ड्रंस को किडनैप कर बेचना, तो ये जो सारी की सारी चीज़ें होती है वो कहाँ पर होती है? डार्क नेट मार्केट के अंदर होती है। ठीक है, तो ये चीज़ आप लोगों को यहाँ पर याद रखनी है। तो ड्रेकाथोन 2022 है, किसके द्वारा इनिशिएट किया गया है? टू फाइंड द सॉल्यूशन ऑफ द डार्क नेट मार्केट्स। तो यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन या नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट या नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी। ठीक है, तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो हो सकता है आंसर। ठीक है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जब भी फाइनेंशियली कोई घपला होता है तो वो पिक्चर में आता है। ठीक है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, कोई ऐसे टेररिस्ट अटैक्स होने वाले हैं तो उसकी जो खुफिया जानकारी है वो प्रोवाइड करने के लिए NIA का गठन हुआ था। एंड सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल है वो अगर करप्शन का उसके ऊपर चार्जेस रखते हैं तो उसके ऊपर वॉच रखने के लिए और साथ ही साथ उसकी जो ट्रैकिंग मेथोडोलॉजीज है उसको यूज करने के लिए और अच्छी तरीके से जांच करने के लिए CBI यूज होता है।
होता है, ठीक है। तो अगर आईएएस है या आईपीएस है उसके ऊपर अगर करप्शन के चार्ज लगते हैं तो भी सीबीआई पिक्चर में आती है, ठीक है, ये चीज याद रखिए। सो इन दिस क्वेश्चन सो करेक्ट आंसर इज दी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो, ये चीज आप लोगों को यहां पर याद रखनी है। सो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने इसको इनिशिएट किया गया था और यहां पर एनसीबी इज ए लॉ एनफोर्समेंट इंटेलिजेंस एजेंसी अंडर दी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, ठीक है। तो ये जो इनिशिएटिव है उसका यही दोस्तों एक एम है एट इन्वॉल्विंग स्टूडेंट्स यूथ एंड टेक्निकल एक्सपर्ट टू फाइंड इफेक्टिव सॉल्यूशन टू काउंटर ड्रग ट्रैफिकिंग थ्रू दिस काइंड ऑफ द डार्कनेट एरिया या सॉफ्टवेयर, ठीक है। तो ये जो सॉफ्टवेयर है पूरा का पूरा इंक्रिप्टेड सॉफ्टवेयर है, उसके जरिए से ये सारी की सारी चीजें चलाई जाती है, ठीक है। इज इट क्लियर? लेट अस डिस्कस द नेक्स्ट क्वेश्चन। व्हाट इज द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ द पीएम गतिशक्ति नेशनल मास्टर प्लान, ये किसके उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? स्किल डेवलपमेंट का है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का, हेल्थ केयर डेवलपमेंट या एक्सपोर्ट डेवलपमेंट का है, ठीक है। तो यहां पर आप देख सकते हैं करेक्ट आंसर आ सकता है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ठीक है। कैसे? तो यहां पर देखिए ब्रिज का रोड एंड ब्रिज रोडवेज की कैपेसिटी इंक्रीज की जा सकती है, रेलवे है, एयर ट्राफिक जो है उसको भी, यानी कि रेल ट्रांसपोर्ट है एयर ट्रांसपोर्ट है उसकी भी काफ़ी हद तक इंक्रीज की जा सकती है, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। और साथ ही साथ ट्रांसमिशन ऑफ द नेटवर्क्स, ठीक है, तो जो इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन है यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क्स है उसकी भी यहाँ पर बढ़ोतरी की जा सकती है। दूसरी चीज़ रिन्यूएबल एनर्जी जो पवन चक्की जिसको हम लोग बोलते हैं, और साथ ही साथ सोलर एनर्जी विंड एनर्जी का यूज़ करके हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी को भी एनहांस कर सकते हैं, उसको रिन्यूएबल कैपेसिटी को भी इंक्रीज कर सकते हैं अप टू द 2-5 गीगावाट, ठीक है, बाय द फाइनेंशियल ईयर 25, ठीक है। तो ये जो सारी की सारी चीज़ें हैं वो गतिशक्ति राष्ट्र प्लान के अंदर होती है, इसके लिए हम कह सकते हैं दैट इज ऑल अबाउट द इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट। इज इट क्लियर? डन। लेट अस मूव ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन। विच कंट्री होल्ड्स द प्रेसिडेंस ऑफ G20 इन 2022, ठीक है, कौन सी कंट्री के द्वारा इसको होल्ड किया गया? इंडिया, इंडोनेशिया, चाइना या जापान? सो करेक्ट आंसर इज द इंडोनेशिया, ठीक है। सो इंडोनेशिया होल्ड्स द प्रेसिडेंसीज ऑफ G20 इन 2022। द G20 सेकंड फाइनेंस एंड सेंट्रल बैंक डिप्यूटीज FCBD जिसको बोला जाता है मीटिंग टू प्रोड्यूस अ कम्युनिक ड्राफ्ट कंटेनिंग अ लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक रिकवरी स्ट्रेटेजी टू टैकल फ्यूचर पेंडेमिक्स, ठीक है। तो उसके रिगार्डिंग आप लोगों को यहां पर याद रखना है, और उसकी दोस्तों थीम आप लोगों को पूछी जा सकती है, जैसे कि रिकवर टूगेदर, रिकवर स्ट्रॉन्गर, ठीक है, रिकवर टुगेदर रिकवर स्ट्रॉन्गर जिसकी थीम है G20 फॉर दिस काइंड ऑफ द ईयर 2022। इज इट क्लियर? लेट अस मूव ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन। विच इज द वेन्यू ऑफ द डिफेंस एक्सपो 2022 डिफेंस एग्जीबिशन। सो दोस्तों ये जो चीज थी हम लोगों ने अपने डेली करंट अफेयर्स में डिस्कस की थी, ठीक है, आई होप आप लोगों को याद होगा, गोवा, चाइना, गांधीनगर एंड वाराणसी। सो करेक्ट आंसर इज द गांधीनगर हो सकता है, देख सकते हैं क्या आंसर हो सकता है। सो करेक्ट आंसर इज गांधीनगर विच इज इन द गुजरात, ठीक है। तो यहाँ पर आप उसका फोटो याद रखें, 10th से लेके 13th मार्च के बीच में इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा गांधीनगर के अंदर, और उसकी वजह से बहुत सारी जो फॉरेन कंपनी से वो इन्वेस्ट करेगी, और बहुत सारी कंपनी ने इन्वेस्ट भी किया है, ठीक है। 9900 एग्जीबिटर्स एट द इवेंट, मोर देन 100 आर द फॉरेन इन्वेस्टर्स एंड फॉरेन प्लेयर्स। और दूसरी ओर ये जो एडिशन है दोस्तों डिफेंस एक्सपो 2022 का, वो 12th एडिशन है जो कि यहां पर गुजरात के अंदर होगा, और जो 11th एडिशन जो हुआ था यूपी के अंदर लखनऊ में हुआ था, ठीक है, ये चीज आप लोगों को यहां पर याद रखनी है, ठीक है। 11th एडिशन यूपी लखनऊ, 12th एडिशन गुजरात गांधीनगर, डिफेंस एक्सपो 2022। Is it clear? और यहां पर बहुत सारी कंपनी ने भी इन्वेस्ट किया था, सो ये चीज आप लोगों को यहां पर याद रखनी है। Is it clear? Next question, the world's first woman was cured of HIV through which process? ठीक है, तो जो पहली महिला बनी जो HIV क्योर हुआ वो किस प्रोसेस की वजह से हुआ, ये आप लोगों को प्रोसेस बतानी है, ओके। तो देर आर दी 4 प्रोसेस ओवर ये स्टीम सेल ट्रांसप्लांट, एंटीट्रोविल थेरेपी, ट्यूबरक्लोसिस ट्रीटमेंट एंड ब्लड ट्रांसफ्यूजन प्रोसेस। सो करेक्ट आंसर इज द स्टीम सेल ट्रांसप्लांट, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो आप लोग मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताएं ये चीज़ है क्या। इज इट क्लियर? सो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि ये पहली महिला बनी जिसका नाम है ल्यूकेमिया पेशेंट, ठीक है। द वुमन इज ए ल्यूकेमिया पेशेंट एंड रिसीव्ड अ स्टीम सेल ट्रांसप्लांट फ्रॉम दी समवन with natural resistance to the AIDS causing viruses, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को याद रखे, US की महिला है, US woman है, ठीक है। Let us discuss the next question.
वेयर वॉज दिस सिक्स अफ्रीकन यूनियन यूरोपियन समिट हेल्ड, कहाँ पर उसको ऑर्गेनाइज किया गया सिक्स अफ्रीकन यूनियन को, ठीक है। सो देर आर दी फोर ऑप्शन ओवर ये, ब्रुसेल्स, कैरियो, रोम एंड जॉन्सबर्ग, ठीक है। सो करेक्ट आंसर इज दी ब्रुसेल्स, ठीक है। यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक फोटो भी दिखाया था अफ्रीकन यूनियन का। सो 17 फेब से लेके 18 फेब के बीच में 2022 के अंदर ब्रुसेल्स के अंदर इसको हेल्ड किया जाएगा, विच इज कॉल्ड द सिक्स अफ्रीकन यूनियन, ठीक है। एंड अफ्रीकन यूनियन यूरोपियन यूनियन समिट वॉज हेल्ड ऑन 17 and 18 February 2022। एंड यहाँ पर जो उसके को चेयर रहेंगे वो प्रेसिडेंट रहेंगे अफ्रीकन यूनियन यूरोपियन यूनियन काउंसिल के एंड प्रेसिडेंट ऑफ सेनेगल एंड ऑल्सो अफ्रीकन यूनियन के चेयरपर्सन भी रहेंगे, इज इट क्लियर। और यहाँ पर उसका जो विजन है वो है रिन्यूड पार्टनरशिप के हिसाब से उसका ज्वाइंट विजन है, इज इट क्लियर। Done. Let us discuss the next question. Who have been conferred with Hilal Pakistan? ठीक है, the second highest civilian award of Pakistan in 2022. तो यहाँ पर किसको मिला था? बिल गेट्स को, मलाला यूसुफजई को, एलोन मस्क को और जिंग जिंग पिंग को, किसको मिला था? ठीक है, सो करेक्ट आंसर इज दी बिल गेट्स। तो ये जो दोस्तों आप बिल गेट्स को देख सकते हैं, ठीक है। सो फिलैंथ्रोपिस्ट एंड फाउंडर ऑफ द माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन बिल गेट्स हैज बीन कन्फ्यूड, ओके बिल गेट्स, देर इज नॉट बिल गेट्स, ओके बिल गेट्स हैज बीन कन्फ्यूड विद द हलाल ऑफ पाकिस्तान विच इज द सेकंड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड ऑफ द पाकिस्तान। ये चीज आप लोगों को याद रखनी है। एंड ही इज द रिसीविंग द अवार्ड ऑफ द को चेयर ऑफ द बिल एंड मलिंदा गेट्स फाउंडेशन, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर याद रखनी है, ओके। सो देर इज अ जो बाइडन ओवर हियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच ऑफ दी फॉलोइंग विल बिकम फर्स्ट कंट्री टू डिप्लॉय इंडियाज यूपीआई प्लेटफॉर्म। तो इंडिया का कौन सा नेबरिंग कंट्री है जिन्होंने यूपीआई प्लेटफॉर्म को डिप्लॉय किया अपने अंदर, ठीक है। श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान। सो करेक्ट आंसर इज दी नेपाल, ठीक है। तो अगर आप इंडिया का प्रॉपर तरीके से मैप देखें, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ पूरा पूरा का पूरा यहाँ पर पूरा मैप है, ठीक है। तो ये जो मैप है यहाँ पर पूरा नेपाल आ सकता है, यहाँ पर है भूटान, ये है चाइना, यह है बांग्लादेश, यहाँ पर है पाकिस्तान, ठीक है, यहाँ पर है अफगानिस्तान। तो ये जो नेपाल है, ठीक है, उन्होंने अपने अंदर यूपीआई प्लेटफॉर्म डिप्लॉय किया गया है और ये पहला कंट्री बना है, इज इट क्लियर। सो नेपाल विल बी द फर्स्ट कंट्री टू अडॉप्ट इंडियाज यूपीआई सिस्टम विच विल प्ले अ पिवोटल रोल इन ट्रांसफॉर्मिंग द डिजिटल इकोनॉमी ऑफ द नेबरिंग कंट्री द नेशनल पेमेंट्स कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया विच इज कॉल्ड द NPCI, ओके। एंड द NPCI इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड द इंटरनेशनल आर्म ऑफ NPCI हैज जॉइंट हैंड्स विद गेटवे पेमेंट सर्विस GPS एंड मैनम इन्फोटेक टू प्रोवाइड द सर्विसेज। GPS इज द ऑथोराइज पेमेंट सिस्टम ऑपरेटर इन द नेपाल, ठीक है, GPS याद रखें, ओके। GPS जो है वो गेटवे पेमेंट सर्विसेज है, बाकी ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम नहीं है, इज इट क्लियर। ये चीज याद रखनी है आप लोगों को, डन। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ल्ड डे ऑफ सोशल जस्टिस ऑब्जर्व ऑन विच ऑफ द फॉलोइंग डे, 17, 18, 19 या 20 फेब, ठीक है। सो करेक्ट आंसर इज दी 20 फेब, ठीक है। आज 21 फेब होगी, उसके बाद उसके पहले जो 20 फेब थी तो वहां पर उसको ऑब्जर्व किया जाता है सोशल जस्टिस डे, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को मुझे ये बताना है इंडियन पॉलिटी के अंदर सोशल जस्टिस के रिगार्डिंग कौन कौन से आर्टिकल्स है, ये कॉमेंट सेक्शन में आप लोगों को मुझे बताना है, ठीक है। सो वर्ल्ड डे ऑफ सोशल जस्टिस इज सेलिब्रेटेड एनुअली ओवर द वर्ल्ड ऑन 20 February। एंड ये जो दिन है ये किसके रिगार्डिंग है? द इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन एनिमसली अडॉप्टेड द ILO डिक्लेरेशन ऑन सोशल जस्टिस फॉर अ फेयर ग्लोबलाइजेशन ऑन 10 जून 2008। उसके रिगार्डिंग यहाँ पर उसको मनाया जाता है। एंड उसकी जो थीम थी दोस्तों, ये आपको काफ़ी हद तक पूछी जा सकती है, वो क्या थी थीम? अचीविंग सोशल जस्टिस थ्रू फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट, इज इट क्लियर। तो ये चीज आप लोगों को यहां पर याद रखनी है। यू हैव टू मेंशन द विच काइंड ऑफ द आर्टिकल्स आर इंक्लूडेड इन द सोशल जस्टिस। सो प्लीज गिव द आंसर इन द कमेंट सेक्शन। आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर्स गाइस, ओके। लेट अस डिस्कस द लास्ट क्वेश्चन। वर्ल्ड पेंगोलिन डे 2022 ऑब्जर्व ऑन 17, 18, 19 या 20। सो करेक्ट आंसर इज द 19 फेब, ठीक है। सो यहाँ पर आप उसकी प्रजाति देख सकते हैं, ये है पेंगोलिन, ओके। सो द वर्ल्ड पेंगोलिन डे इज सेलिब्रेटेड ऑन द थर्ड सेंचुरी सैटरडे ऑफ द फेब्रुवरी, ठीक है। थर्ड सैटरडे ऑफ फेब्रुवरी, फेब्रुवरी मंथ के अंदर जो तीसरे नंबर का सैटरडे आता है,
ठीक है, थर्ड सैटरडे जो आता है तभी उसको मनाया जाता है। सो इन 2022 द एनुअल वर्ल्ड पेंगोलिन डे इज बीइंग सेलिब्रेटेड ऑन 19 फेब 2022 एंड इट इज द 11th एडिशन ऑफ दिस इवेंट। ठीक है, उस एम का इस दिन का यही एम है द राइज अवेयरनेस अबाउट दिस यूनिक मैमल्स एंड स्पीड अप द कंजर्वेशन एफर्ट्स। ठीक है, तो उसकी प्रजाति को एनहेंस करने के लिए इस दिन को मनाया जाता है। एंड पेंगोलिन नंबर्स आर रैपिडली डिक्लाइन इन एशिया एंड अफ्रीका। ठीक है, तो एशियाई कंटिनेंट है एंड अफ्रीकन कंटिनेंट है उसके अंदर ये जो प्रजाति है काफी हद तक कम होती जा रही है, इसके लिए इसको एनहेंस करने के लिए इस दिन को मनाया जाता है और अवेयरनेस बढ़ाने के लिए इस दिन को मनाया जाता है। इज इट क्लियर? सो बिफोर वी कंप्लीट दिस सेशन आई वांट टू डिस्कस दैट इफ यू आर प्रिपेरिंग फॉर द TSNET एग्जामिनेशन एंड इफ यू आर टारगेटिंग द TIS कैंपसेज लाइक द मुंबई, गुवाहाटी, तुलजापुर एंड हैदराबाद, सो डोंट वरी, बैच इज लॉन्च बाय द मैनेवर एजुकेशन वेर यू कैन गेट द लाइव क्लासरूम कोचिंग्स, ई बुक्स एंड शॉर्टकट ट्रिक्स फॉर योर एग्जामिनेशन एंड मैनी मोर डाउट सॉल्विंग सेशंस वेर यू कैन सॉल्व योर डाउट विद द हेल्प ऑफ द फैकल्टी मेंबर्स एंड यू कैन ऑल्सो गेट द रिकॉर्डेड वीडियोज, टॉपिक वाइज टेस्ट एंड मॉक टेस्ट एंड यू कैन ऑल्सो गेट दिस काइंड ऑफ द व्हाट्सएप ग्रुप वेर यू कैन सॉल्व your queries and doubts with the help of the faculty members in this kind of the group and you can also get the 10,000 plus question for your practice session and you can also get the mentorship program with the help of the examination mentors. So what are you waiting for, guys? Book your seat now and call on 8828581455. You can also visit our website manoveredu.com. So if you are interested for this kind of the program, so don't worry, the link is given below in the description where you can fill the Google form very easily and as per your requirement our counseling team will contact you and will guide you. If you are preparing for the low entrance, MBA entrance, TIS examination or BB entrance, BEd entrance or SSCGL, so don't worry, Maneuver Education is here. And if you are interested for this kind of the courses, so link is available in the description where you can fill the form very easily as per your requirement and our counseling team will contact you. If you are looking for the online and live class coaching, so just contact the counseling team and our counseling team will guide you. If you are looking for the classroom coaching at the Mumbai, so we have a 3 centers, Borivali, Vasai and Didadu, so you can visit our center also and you can visit our website which is called the maneveredu.com. and if you are the new family member of the Maneuver Education, so please subscribe our channel in the YouTube and we have also social media platform where you can get the regular updates. Okay, so thank you. Jai Hind, milte hain next session ke dauran. Once again, Jai Hind, bye bye.